एक ऐसा मंदिर जहाँ सुनाई देती है भगवान शिव के डमरू की आवाज। आगे बढ़ने से पहले आप हमें अवश्य बताएं कि आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हो सके तो वीडियो को लाइक भी कर देना। इस मंदिर में साक्षात भगवान शिव के चमत्कार देखने को मिलते हैं। दोस्तों आपको बता दें, देश में भगवान शिव के कई ऐसे चमत्कारी धाम है जहाँ आज भी भगवान शिव बसते हैं। इन्हीं चमत्कारी मंदिर में से एक मंदिर है चाड़ौली शिव मंदिर। ये हिमालय की गोद में स्थित भोलेनाथ का ये विशाल मंदिर एशिया का सबसे ऊंचा शिव मंदिर माना जाता है। दोस्तों यह शिव धाम देखने में जितना सुंदर है, यहाँ की कहानी उतनी ही दिलचस्प है। इस मंदिर को लेकर कहा जाता है कि मंदिर के दीवार को छूने से डमरू की आवाज आती है। भक्त इस चमत्कार को भगवान शिव की मौजूदगी को मानते हैं।